दोस्तों बहुत सारे लोगों ने पूछ रखा था कि मोबाइल में साउंड नहीं आ रहा है, मोबाइल में आवाज़ नहीं आया तो क्या करें, फ़ोन साउंड प्रॉब्लम, फ़ोन में भाई आवाज़ ना आए तो क्या करें। ऐसा सवाल बहुत सारे लोगों ने कुछ दिन पहले मेरी एक वीडियो में कमेंट किया था। तो मैं आज ये वीडियो लेके आया हूँ। बहुत क्षमा चाहता हूँ, माफ़ी चाहता हूँ कि मैंने बहुत देर से ये वीडियो लाया, लेकिन इस वीडियो में जो बताने वाला हूँ, जो तरीका बताऊँगा, उस तरीक़ों को जानने के बाद आपकी ये प्रॉब्लम हमेशा के लिए फिक्स हो जाएगी, हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि कौन सी आवाज़ नहीं आती है। जैसे कि मोबाइल का अगर आपको आवाज़ नहीं आता, मतलब कोई कॉल करता है आवाज़ नहीं आ रही है, तो उसको हम फिक्स करने वाले हैं। कोई मैसेज आता है आवाज़ नहीं आ रही है, उसको हम फिक्स करने वाले हैं। और अगर आप कोई वीडियो देखते हो, उस वीडियो में आवाज़ नहीं आती, तो उससे हम फिक्स करने वाले हैं। मतलब अगर आप कहीं पे कॉल करते हो, उसकी भी आवाज़ नहीं आ रही है, तो वो भी हम इसी वीडियो में फिक्स करने वाले हैं। तो हमने सारा कुछ बताया, अब एक एक करके बारी बारी देखते हैं क्या करना है। और ये सारा खेल हम कहाँ से करेंगे? एक सेटिंग से करेंगे। तो पहले हम सबसे पहले सेटिंग में जाते हैं, फिर आगे बताते हैं। तो यहाँ पे सर्च कर लेते हैं अपना सेटिंग। आपको अपना सेटिंग खोज लेना है। सेटिंग में आने के बाद अब आपको क्या करना है, सबसे पहले सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे थोड़ा धीरे धीरे चलेंगे, एक ऑप्शन मिल जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन का। इस पर आपको क्लिक कर देना है। और जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए फर्स्ट वॉल्यूम, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा वाइब्रेट ऑन रिंग। तो इस पर आपको क्लिक कर देना है, वाइब्रेट ऑन रिंग पर। अगर ये बंद रहेगा तो भैया आवाज़ नहीं आने वाली, लेकिन अगर ये चालू है तो आवाज़ आएगी। उसके बाद वॉल्यूम पर आना, उस मीडिया को जो है फुल कर देना। मीडिया को फुल करने का फ़ायदा होता है कि आपकी जो आप वीडियोस देखते हैं, कहीं पर वीडियो देखते हैं, तो वो फुल आवाज़ आएगी। लेकिन यहाँ पे फुल भी मत करना, वरना रिस्की थोड़ा सा होता है, तो मीडिया को कम ही रखना। और रिंगटोन को भी आप यहाँ पे इसको फुल कर सकते हैं। रिंगटोन मतलब वही होता है जब आपको कोई कॉल करता है तो बैकग्राउंड में बजता है। तो इसे आप बढ़ाना चाहते हो तो बढ़ा सकते हो, लेकिन अगर आपको नहीं बढ़ाना है तो इतना ही रख सकते हो, कम रख सकते हो। यहाँ पे सुन लेना कितने कम स्लो पे कितना तेज बजता है, उसी हिसाब से यहाँ पे रिंगटोन अपना बढ़ा सकते हो। बाकी है नोटिफिकेशन, तो नोटिफिकेशन भी जितना वॉल्यूम रखना चाहते हो उतना रख सकते हो। कम रखोगे तो आपका एक फ़ायदा होने वाला है। वो फ़ायदा मैं बता देता हूँ, आपकी बैटरी का जो चार्ज है ना, वो थोड़ा लंबे समय तक टिकने वाला है अगर नोटिफिकेशन का कम रखते हो। क्योंकि नोटिफिकेशन जो आता है ना, वो एक बैग झुन्न से बहुत तेज जो है आवाज़ देता है। तो इसको हमेशा क्या करना, स्लो रखना। जो मैं एग्जाम्पल के लिए मैं स्लो ही कर देता हूँ। सेकेंड है अलार्म। दोस्तों हाँ, ये अलार्म मैंने भूल गया था, क्योंकि बहुत सारे लोग का होता है ना अलार्म की अभी आवाज़ नहीं आता। तो यहाँ पे अलार्म को भी फुल कर देना है। ये सारी चीज़ें फुल करने के बाद अब बात आती है दोस्तों यहाँ पे, जैसे हम किसी को कॉल करते हैं या फिर कोई कॉल आने वाला होता है, तो कॉल का आने वाले का तो मैंने बता दिया कि ऊपर यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मीडिया का वॉल्यूम है प्लस रिंगटोन का, ये चीज़ें बता दी। अब जैसे किसी के पास घंटी जाती है, जैसे आप किसी को कॉल करते हो तो टर टर करके घंटी जाती है, उसको हम कैसे ठीक करें? अगर आप वो प्रॉब्लम आती है तो उसका प्रॉब्लम सीधा साधा भाई है कि आपके मोबाइल में ही प्रॉब्लम है। मतलब आपके मोबाइल के जो डिवाइस है ना, उसके अंदर प्रॉब्लम है। अगर आपको सुनाई नहीं दे रही ये सब करने के बाद, तो आप मोबाइल के दुकान पे चुपचाप चले जाओ। 100-200 रुपये का खर्चा लगेगा, उसको दे देना, आपकी ये प्रॉब्लम दोस्तों फिक्स हो जाएगी। तो वीडियो अच्छी लगी हो, अपने हिसाब से मैंने सारी प्रयास आपको की है कि सारी चीज़ें कर लो पहले। अगर नहीं सही हो रहा तभी मोबाइल के दुकान पे जाना, वरना मत जाना। खामखा 200 रुपया 300 रुपया बर्बाद करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। फिर मिलेंगे किसी मज़ेदार वीडियो में, तब तक के लिए जहाँ भी रहो खुश रहो और मचाते रहो।